असल मैं हूं सैयद आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक चलते हैं परभनी जिले की सबसे बड़ी और खास खबरों के लिए आठ जनवरी दो हजार चौबीस को परभनी के पालक मंत्री संजय जी ये परभनी जिले के दौरे पर आए और दौरे पर आने के बाद शहर के ही औद्योगिक वसाहत में रहने वाले होटल फन पार्क यहाँ पर कार्यकर्ताओं का आड़ावा बैठक ली गई और इसमें आड़ावा बैठक लेते समय ये बात क्लियरली बता दी गई कि लोकसभा के लिए गाफिल न रहते हुए राष्ट्रवादी कांग्रेस के उम्मीदवार राजेश दादा विटेकर इनके लिए हर कार्यकर्ता ने काम करना चाहिए वार्ड वाइज काम करें गांव वाइज काम करें और पूरी तरह से वार्ड वाइज काम करते समय बूथ वाइज भी काम करें ऐसे भी इस वक्त सलाह कार्यकर्ताओं परभनी के पालक मंत्री नामदार संजय जी बंसोड़े इन्होंने कार्यकर्ताओं को बताया है जिस तरह से यहाँ पर परभनी के लोकसभा की जगह महायुति की जानब से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को छोड़नी गई है और छोड़ने के बाद में यहाँ पर निवड़ूक में गाफिल न रहते हुए राष्ट्रवादी कांग्रेस के उम्मीदवार राजेश दादा बेटेकर इन्हें पूरी तरह से सहयोग करें इन्हें विजयी करने के लिए पूरी तैयारी करें ऐसा भाई इस वक्त इस कार्यकर्ता मेलावा में इस वक्त आढ़ावा बैठक में कहा गया है फन पार्क में जिस तरह से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं की बैठक ली गई इस वक्त जिला अध्यक्ष आमदार बाबा जानी खान दुर्रानी आमदार विक्रम काड़े महानगर परभणी शहर महानगर पालिका के पहले महापौर प्रताप भैया देशमुख शहर कार्याध्यक्ष नासिर शेख युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सूरज चौहान राजेश दादा विटेकर, महिला जिला अध्यक्ष सौ भावनाताई नखाते किरण तड़ेकर सौ नंदाताई राठौड़ विजय जामकर चंद्रकांत राठौड़ अनिल लखाते दत्तराव महदड़े दीपक वारकरी माधव कनकुटे राजेश चौहान रोहन सामाले कृष्ण दड़नर लक्ष्मीकांत देशमुख संतोष देशमुख दिगंबर करहाड़े शंकर भागवत कनकुटे डॉक्टर संजय खिल्लारे माजी नगर सेवक बाला साहब बुलबुले नईम भाई विजय धरने महबूब पिंजारी रामेश्वर अवरगंट इनकी मौजूदगी थी राष्ट्रवादी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीत दादा पवार ये तेरह जनवरी 2024 को परभणी शहर के परभणी जिला दौरे पर आने वाले हैं उसी कार्यक्रम की यहाँ पर पूर्व तैयारी के तौर पर कार्यकर्ताओं का मेड़ावा लिया गया राष्ट्रवादी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का मेलावा लिया गया और आड़ावा बैठक में जिस तरह से यहाँ पर मार्गदर्शन किया है परभनी के पालक मंत्री संजय बंसोड़े इन्होंने पूरी तरह से यहाँ पर कार्यकर्ताओं को ये खुले तौर पर कहा है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस की अब किसी तरह से यहाँ पर अनदेखी ना की जाए और राष्ट्रवादी कांग्रेस के उम्मीदवार को अब इस बार लोकसभा में विजय करना है और विजय करने के लिए

आपल्या मंत्रिमंडळामध्ये मुस्लिम समाजाचे नेते आहेत ओबीसी समाजाचे नेते आहेत आदिवासी समाजाचे नेते आहेत आणि बहुजन समाजाच्या नेतृत्वाला कॅबिनेट मंत्रीपदाची संधी देऊन त्यांचा सल्ला समा काम हे दादाने केलेले शिंदे फडणवीस साहेबांचं सरकार होत त्यांच्या सरकारमध्ये एकही महिला मंत्री नव्हती

पालकमधून आश्वासित करू शाळीमध्ये सांगितलं सर्व निवडणुकाच्या अनुषंगाने दादांचं पहिल्यांदा आगन या शहरामध्ये होत आहे तर भूतुर्म भविष्याचा कार्यक्रम राज्याची आपल्याकडे या ठिकाणी झाला पाहिजे अशी त्यांनी या ठिकाणी भावना व्यक्त केली आहे मी त्यांना आश्वासित करू शकतो हा कार्यक्रम आदरणीय बाबाजी साहेब देशमुख साहेबांच्या नेतृत्वाखाली अत्यंत योग्य पद्धतीने आणि या या ठिकाणी घेणार आज भविष्याचा आमचे या ठिकाणी मोठ्या संख्येने उपस्थित आहेत आणि युवकांमध्ये ताकद आहे सांगू इच्छितो की दोन हजार एकोणीस झालेल्या लोकसभेच्या निवडणुकीमध्ये जे काही मला 何 <laughs>

भावी खासदार राजेश भयाल विजयकार मी शेवटी नावाच्यासाठी घेतलं एका लग्न असेल तर लग्नामध्ये मला जे विद्यमानात आजार आहेत ते सुद्धा लोकांनी ठरवले की तुम्हालाच नाही त्यासाठी लोक आतापासूनच मनाची तयारी करून बसलेले म्हणून did no yeah. yeah. A única Well, Antes <laughs> daquele sobre ಕಾರ i <laughs> don't Okay. what's your

आप देखते रहिए मेरे साथ पर बनी आज तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें आप हमें फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम टेलीग्राम व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं मुझे दीजिए इजाजत जय हिंद